खांसी का घरेलू इलाज। नंबर 1, शहद। 2 चम्मच शहद में 1 चम्मच नींबू या अदरक का रस मिलाकर दिन में 2 से 3 बार पिएं। नंबर 2, अदरक। पानी में 3 चम्मच बारीक कटा अदरक और 1 चम्मच सूखा पुदीना डालकर उबाल लें। ठंडा होने के बाद इसमें शहद मिलाएं। अब इस मिश्रण को रोज 1 चम्मच करके पिएं। नंबर 3, काली मिर्च। 1 कप गर्म पानी में 1 चम्मच काली मिर्च पाउडर और 2 चम्मच शहद मिलाएं। रोज 1 से 2 बार इस चाय को पिएं। नंबर 4, हल्दी। दूध में हल्दी पाउडर मिलाकर रोज दिन में या रात में इसका सेवन करें। नंबर 5, गुड़। गुड़ को पीसकर उसमें आधे प्याज के छोटे टुकड़े मिलाएं और रोज 2 से 3 बार खाएं। गैस, ऐसी और हेल्थ रिलेटेड वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।